हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। और आपको बताने वाली हूँ साउंड प्रॉब्लम कैसे आप सोल्व करेंगे, ये मैं आपको बताऊँगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, साउंड प्रॉब्लम इसमें सबसे पहले क्या करना है, अगर कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल हो, ठीक है, फिर इसमें साउंड प्रॉब्लम हो रहा है, स्पीकर में कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको सारे तरीके बताऊँगी जिससे आप खुद ही सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। करना है, अगर जाहिर सी बात है कोई साउंड नहीं आता तो हम वॉल्यूम अप करेंगे और यहाँ पर सेटिंग पे आएंगे, ठीक है। और इसे मीडिया वॉल्यूम है ना, इसको बढ़ाएंगे हम। इसको बढ़ा हुआ है, मेरा तो है पूरा फुल है, इसको इस तरीके से रखना है मीडिया वॉल्यूम, ठीक है। और रिंगटोन आपको पूरा यहाँ पर जो है रिंगटोन वॉल्यूम यहाँ से मैंने बंद कर दिया था शायद, तो यहाँ पर देखते हो। हाँ, इसको ऑन करेंगे, ठीक है। तो देखो ऑन होंगे तो यहाँ से भी आप ऑन करेंगे, देखो ऑफ हो गया, इसको भी ऑन करना है, ठीक है। तो यहाँ से भी आप ऑन कर सकते हो, सब ओपन हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो प्रॉब्लम अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो देखो क्या करोगे आप, सेटिंग में आएंगे आप, साउंड वाइब्रेशन, देखो इसके लिए यहाँ पर जो है सेटिंग पे आना है। उसके बाद ऊपर की ओर कहाँ गया हाँ, अरे भाई साउंड वाइब्रेशन ही रहा, इस पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पर जो है देखो आप इंक्रीज़ भी कर सकते हैं इनकमिंग को, अगर आप ये फीचर्स है तो यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब है ना, ये ऑन नहीं होना चाहिए, इसको आप ऑफ़ करके रखेंगे, जैसे मेरा ऑफ़ है, ठीक है। साइलेंट मोड होता है यहाँ पर, जैसे कि मैंने अभी बताया कि यहाँ पर इस पर क्लिक करते ही ना वो साइलेंट हो जाता है। अगर इस पर क्लिक करोगे आप तो ये साइलेंट हो जाएगा ऐसे, ठीक है। ये वाइब्रेट करेगा और ये साइलेंट हो चुका। तो आपको इसको खोल के रखना है, ओपन करके रखना है, ठीक है। यहाँ से भी कभी कभी ये होता है ना कि यहाँ पे हो जाता है, यहाँ से भी अगर इसको ऑफ कर दें तो रिंग बंद हो जाएगा, सेम चीज़ इसमें है, तो इसमें भी यहाँ से भी आप कर सकते हो ओपन, ठीक है। ब्लूटूथ, मान लीजिए आपका ब्लूटूथ ओपन हो तो ब्लूटूथ को आप बंद करेंगे, कैसे करेंगे, इसके लिए सेटिंग पे आएंगे, यहाँ पे जाएंगे ब्लूटूथ की फीचर सेटिंग में, मोड कनेक्शन पे आएंगे और यहाँ ब्लूटूथ है ना, इसको ऑफ़ करेंगे आप पहले तो। उसके बाद और आप चेक कर सकते हो उसको, उनके क्या पता ये जो साउंड है वो स्पीकर या ईयरबड्स के अंदर जा रहे हो, ठीक है, वो भी आप चेक कर सकते हो। उसको ऑन करके बाद में इसको ऑफ़ कर देना है, ठीक है, ऑफ़ कर रखना है। तो मोबाइल को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करेंगे इस तरीके से, अरे बाबा नीचे लोग पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है और जो है रीस्टार्ट करने का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको साउंड चेक करना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपको साउंड टेस्ट करना है, ठीक है। प्ले करके देखना म्यूज़िक वगैरह और साउंड हाई करके, ठीक है। अगर स्पीकर में कोई धूल वूल है तो यहाँ पर जो है साफ़ करना है, कोई लिक्विड यूज़ नहीं करना है, हल्का का ऊपर से आपको साफ़ करना है। या क्लियर स्पीकर करने का भी ऑप्शन आता है, वो भी आप कर सकते हो। तो पहले से वो सिंपली आपको साफ़ करना है, ठीक है। हम किस में चेक करेंगे, पहले था यूट्यूब और रिंगटोन और इनकमिंग कॉल है ना, उसमें आप जो है साउंड चेक करेंगे, प्ले हो भी रहा है, साउंड चल भी रहा है नहीं, ठीक है। मोबाइल को रीस्टार्ट कर लेंगे। रीस्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, साउंड यहाँ पर जो है साउंड वाइब्रेशन में आएंगे और यहाँ पर जो है मीडिया, ठीक है, ये आपको साउंड पूरा होना चाहिए। अलार्म भी आपका जो है पूरा आप चेक करके देखना, इस तरीके से प्ले होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से ऐसे आप जो है चेक कर लोगे, ठीक है। तो ये आप कर पाओगे, कर लेना चेक। किसी ऐप में साउंड नहीं आ रहा है तो क्या है, सॉफ्टवेयर अपडेट चेक करना है। हार्डवेयर ख़राब भी हो सकता है, फॉल्ट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये सब भी आप चेक कर सकते हो। लास्ट है ये तरीका, अगर इतने तरीके जो मैंने बताए हैं वो काम नहीं करता तो हालांकि सभी काम करेगा, आप 1 बाय 1 सब ट्राई कर लेना। तो ये थे प्रॉब्लम फिक्स फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो अच्छा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो। ओके, बाय बाय।